सो गाइस आज हम लोग जा रहे हैं जुरंती का वाटरफॉल और आप लोग देख सकते हो यहाँ से जुरंती हम लोग एंट्री कर चुके हैं और इधर बाइक पार्किंग करके देख सकते हो यहाँ कितना सुंदर व्यू है। और इधर जुरंती वासी वाला काम कर रहा था और इधर हम लोग पैदल चल पड़ रहा था। और आप लोग देख सकता है वाटरफॉल का व्यू कितना ऑसम है गाइस। और अभी हम लोग तीनों पार्टनर मिलकर हैवी इंजॉय कर रहा था और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। नहाने कंप्लीट करने के बाद में इधर हम लोग घर जाने के लिए आए तो इधर रास्ते में हम लोग लोकेश भाई से भी मिल लिया और उसके बाद में सब लोग अपना अपना घर चला गया। बाय बाय।